Hello, welcome to Arvind Singh Academy. We are discussing life processes and this is lecture number 6. I hope you have already watched part 1 to part 6 before watching this part 7. In this lecture, we are going to start today about the transportation, what is transportation and what is the role in life processes. So transportation is the life processes in which there is a circulation of food energy, oxygen, water, etc. through circulating medium from one part of the body to another part of the body. Sometimes it is made from one part of the body and circulated to the other parts of the body, and sometimes it is absorbed by a particular part of the body from other parts of the body. So it can be defined in either way, whether it is absorbed or made. But both the way they are circulating the substance from one part of the body to another part. So that is called transportation. So transportation is, let us discuss this, what is transportation and how to deal with this. So transportation is what? Transportation. Right, this is what we are going to discuss today. So transportation is the life processes. We can write here, transportation is the life process, transportation is the life process, transportation is the life process, life processes, process in which substance is absorbed or made, absorbed or made at one part, in one part of the body, in one part of the body, part of the body. And sent to or carried to other part of the body, through circulating medium, So just note on this, circulating medium, right? So this is what, इसका मतलब है कि ट्रांसपोर्टेशन के लिए एक चीज जरूरी है कि जो ट्रांसपोर्टेड ट्रांसपोर्ट करना है, और दूसरी चीज कि कौन ट्रांसपोर्ट कर रहा है, और तीसरी चीज उसके लिए मीडियम क्या है. तो सर्कुलेटरी सिस्टम, द होल प्रोसेस इज कॉल्ड सर्कुलेशन. द प्रोसेस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, process of transportation of food, oxygen, water, etc. Is called circulation. So the circulation system, consists of the following things. Circulation system consists of the following parts. Parts or organs of the body. Right? What is that? And circulation system consists of. So simply, one can say the circulation system has three things.
one edge, heart, heart, second edge, arteries, and veins, and third edge, blood and lymphs. Heart is nothing else but sender. That is, heart is nothing else but sender. And what they send? They send blood. Blood, what type of blood? Oxygenated blood. So they are pumping organ. So it is nothing else but pumping organ. Organ. Right now? Pumping organ. Arteries and veins are blood vessels. Blood vessels. Right? And these are nothing else but they are circulating medium. Circulating medium. Right? So three things are there. And heart, arteries and veins, and blood and lymphs. These are circulating medium. ये channel है, जैसे आपको कोई सामान भेजनी है कहीं, तो भेजने के लिए एक आदमी चाहिए, एक भेजने वाला चाहिए, और एक channel चाहिए जिस channel के जरिए आप भेज पाएंगे, जैसे transport हुआ, rail हुआ, aeroplanes भेज रहे हैं, रिक्शा भेज रहे हैं, वैसे ही, तो arteries and veins are channels. And blood and lymphs are send messenger. They are carried away. They are carrying the message or substance or anything. जैसे आपको एक courier ही भेजना है, तो ये they are carriers. तो circulating medium. तो these are circulating mediums, right ना? Blood vessels are arteries and veins. These are two type of blood vessels. There are also another type of vessels. A small artery that is called capillary, we will discuss that one also. But the thing is, there are heart, that is a pumping organ, and blood vessels and circulating medium. We will discuss one by one of all of them. But let me discuss first the anatomy of the heart so that you can understand it clearly. Ki heart kya hai aur kaise kaam karta hai. Ek baar heart ki anatomy aap samajh gaye. तो आपको बाकी चीजें समझने में दिक्कत नहीं होगी। तो आज सबसे पहले हम हार्ट के बारे में सीखेंगे कि हार्ट किस तरह का होता है और क्या काम करता है, ठीक है? तो एक रफली स्ट्रक्चर बनाते हैं हार्ट का, जिससे आपको समझ में आए पहले, उसके बाद उसके एग्जैक्ट स्ट्रक्चर पे भी बात करेंगे। तो हार्ट में क्या होता है कि सबसे पहले नीचे हार्ट में फोर चेम्बर्स होता है, और फोर चेम्बर्स में से एक होता है जो राइट में, जैसे कि हमारी बॉडी है तो इधर की तरफ राइट है, तो राइट इधर लिख देते हैं, इधर लेफ्ट है तो लेफ्ट लिख देते हैं। तो इससे पता चलेगा कि राइट और लेफ्ट क्या है और बॉडी के ऑर्गन्स कैसे। तो राइट और लेफ्ट लिख दिया, यहाँ पे एक ये इस तरह का बना होता है दो चेम्बर। एक चेम्बर को कहते हैं जो राइट में है उसको राइट वेंट्रिकल, इसको कहेंगे राइट वेंट्रिकल, और जो लेफ्ट में है उसको कहेंगे लेफ्ट वेंट्रिकल। तो ये है राइट वेंट्रिकल, वेंट्रिकल राइट ना, इसको कहेंगे लेफ्ट, लेफ्ट में है तो लेफ्ट वेंट्रिकल। ये राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल जो है वो क्या है, वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल, ये राइट में ये लेफ्ट। इसमें यहाँ पे जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है, यहाँ पर एक हेवी बहुत ज्यादा मसल्स होते हैं, और इधर की तरफ मसल्स बहुत वीक हो जाता है, पतला हो जाता है। यहाँ पे बहुत थिक मसल्स होता है जिसको कार्डियक मसल्स भी कह सकते हैं, ये बहुत थिक होता है, और इधर आकर के ये बहुत थोड़ा सा पतला हो जाता है। तो इस तरीके से ये पतला इसलिए हो जाता है कि यहाँ पर हमें जरूरत नहीं है, इसको पंप करना है, इसके जरिए पूरी बॉडी को पंप करना है, और इधर वाले को पूरी बॉडी को पंप नहीं करना है, बल्कि यहाँ से पंप जो होगा वो सिर्फ और सिर्फ लंग्स तक जाएगा। तो लंग्स तक, लंग्स को क्या होता है, हमारा हार्ट ये है, हार्ट यहाँ पर है लेफ्ट साइड में, और यहीं पे बगल में लंग्स है, तो हार्ट से लंग्स की दूरी बहुत कम है,
इसलिए इसको पंप करने के लिए ज्यादा मेहनत की जरूरत नहीं है, ये बड़े ही आराम से पंप कर सकता है, बहुत नजदीक तक पंप करना है। और ये जो है ये बॉडी पंप होता है, तो ये पूरी बॉडी को पंप करता है, इसलिए इसको बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ की जरूरत पड़ती है। ये मसल जो है वो काफी स्ट्रेंथ वाला होता है इधर, और इधर काफी एक थीक मसल्स होती है, इधर कंपेरेटिवली थीन मसल होती है। तो ये जो है ये दो वेंट्रिकल हो गए। इसके अलावा इस वेंट्रिकल में से दो, पहले एक ये बना ले कि ये एक सबसे बड़ी और सबसे मोटी ट्यूब होती है जिसको आयोटा कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? इसको कहते हैं आयोटा, आयोटा, ठीक है। और ये आयोटा जो होता है ये पूरा ब्लड को लेकर के जाता है और बॉडी ऑर्गन्स तक ले जाता है। यहाँ पर एक वाल्व होती है जो अंदर की तरफ खुलती है, अंदर की तरफ खुलती है। ये होता तो ये सेमी लूनर शेप का है, इसलिए इसको सेमी लूनर वाल्व या एरोटिक वाल्व भी कहते हैं। ये जो यहाँ से ब्लड लेके ये पूरी बॉडी ऑर्गन को जाता है, तो इसमें जितने भी ब्लड होते हैं ये ऑक्सीजन सहित ब्लड होते हैं, इसलिए इस ब्लड को हम कहेंगे ऑक्सीजनेटेड ब्लड। ये जो ब्लड जाएगा ये पूरी बॉडी को जाता है, तो इसको हम कहेंगे ऑक्सीजनेटेड ब्लड। और यहाँ पर राइट साइड में, ये जो लेफ्ट साइड का जो ये पार्ट है, इधर भी एक वाल्व होता है और ये वाल्व नीचे की तरफ खुलता है, तो इसमें दो कस्प बने होते हैं। ये नीचे की तरफ खुलता है, एक ये जैसे दरवाजे आपने कोई देखे होंगे, तो दरवाजे में दो पल्ला होता है, दो तरफ खुलता है ऐसा, तो ऐसा ही यहाँ पर है। ये जो है ये वाल्व यहाँ पर ये दो कस्प होता है, दोनों तरफ खुलता है, तो इसको कहते हैं बाइकस्पिड वाल्व, इसको कहते हैं बाइकस्पिड, बाइकस्पिड वाल्व, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर भी एक ट्यूब होती है मोटी, जो कि जाती है कहाँ पर? लंग्स में। और लंग्स में जाता है, तो इसमें जो ब्लड जाता है वो थोड़ा सा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रहता है, उसमें ऑक्सीजन कम होता है, ब्लू ब्लड भी कह सकते हैं। तो इसमें दो तरह से ये आगे जाके दो भागों में मुड़ जाता है, एक लेफ्ट लंग को जाता है और एक राइट लंग को जाता है। ये जा रहा थी, ये भी एक आर्टरी है। आर्टरी का मतलब ये होता है कि जो लंग से बाहर जाता है, जो वेन्स जो सप्लाई करता है, ऐसे ब्लड वेसल्स जो लंग से बाहर की ओर सप्लाई करता है, हार्ट से बाहर की ओर सप्लाई करता है, उसको हम कहते हैं आर्टरीज। और जो हार्ट की तरफ लेके ब्लड आता है उसको हम कहते हैं वेन्स। तो ये चूंकि हार्ट से बाहर की ओर लेके जा रहा है, इसलिए इसका नाम होता है, इसका नाम है पल्मोनरी, इसका नाम है पल्मोनरी, ठीक है, इसका नाम है पल्मोनरी, ये जो पल्मोनरी आर्टरीज, ठीक है, तो इसका नाम है पल्मोनरी आर्टरीज, इसको लिख देता हूं यहाँ पे पल्मोनरी, पल्मोनरी आर्टरीज, ये पल्मोनरी आर्टरीज है मेन है, जो कि ये आगे जाके दो हिस्सों में बट जाता है, एक लेफ्ट लंग की तरफ चला जाता है, एक राइट लंग की तरफ चला जाता है। यहाँ पर जो ये मसल्स है ये थोड़ी थिक जो है ये अब यहाँ से आ करके थोड़ी सी थिन हो जाती है और ये आगे की ओर ऐसे जाता है, आगे की ओर जाता है, तो इसमें ट्यूब्स आगे जाके वेन्स होते हैं, और ये फोर वेन्स होते हैं इसके अंदर। कितने वेन्स होते हैं? फोर, लेकिन हमने यहाँ दो ही बनाई है, ये ब्लड लेके आते हैं, दो जो फोर होते हैं याद रखे, और फोर जो होते हैं वो एक तो दो लेफ्ट लंग से आते हैं और दो राइट लंग से लेके आते हैं। तो ये जो है ये ब्लड लेके आने वाले हैं और ये आके यहाँ पे ब्लड जमा करते हैं, इस चेंबर को कहते हैं एट्रियम। तो चूंकि ये लेफ्ट में है इसलिए इसका नाम होना चाहिए लेफ्ट एट्रियम। क्या नाम होना चाहिए इसका? लेफ्ट एट्रियम। तो इस तरीके से ये हुआ लेफ्ट एट्रियम, इसका नाम हुआ लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट में है तो इसका नाम हो गया लेफ्ट एट्रियम। और इसी तरह से यहाँ पर भी एक चेम्बर है, ये चेम्बर जो है इधर में भी इसी तरह का एक वाल्व होता है जो अंदर की ओर खुलता है, ये सेमी लूनर कशेप का होता है,
ये अंदर की तरफ खुलता है। और इसके अलावा यहाँ पर जो दो होते हैं ये बाहर की ओर ऐसे खुलते हैं, लेकिन इसमें तीन कस्प होते हैं, तो इसको ट्राई कस्पिड वाल्व कहते हैं। इसमें ये जो होता है इसमें तीन होते हैं, इसलिए आप इसको कह सकते हैं ट्राई कस्पिड वाल्व। एक इधर की तरफ, ये अंदर की तरफ खुलता है, और एक नीचे की तरफ रहता है इसमें, तो तीन कस्प होते हैं, इसलिए एक ऐसे ऐसे ये ऐसे खुलता है और एक नीचे से भी होता है, तो इसलिए इसको कहते हैं ट्राई कस्पिड वाल्व। तो ये बाइक का स्पीड हो गया और इसका नाम हो गया ट्राई का स्पीड वाल्व। ये होता है ट्राई का स्पीड वाल्व, ये है ट्राई का स्पीड वाल्व। तीन वाल्व होते हैं इसमें, इसलिए इसका नाम है ट्राई का। वैसे ये भी जो है सेमी लूनर वाल्व, ये भी ट्राई का स्पीड वाल्व भी होते हैं, लेकिन इसके बारे में नाम है इनका, इसको आयोटिक वाल्व भी कहते हैं। इसको नाम है इसका आयोटिक वाल्व, टिक वाल्व, ठीक है। और ये चूंकि पल्मोनरी में जाता है, ये लंग्स में जाता है, इसलिए इसको पल्मोनरी वाल्व भी कहते हैं, तो इसका नाम हुआ पल्मोनरी वाल्व, नरी वाल्व। इन दोनों का, इसका माइट्रल वाल्व एक कॉमन नेम है जो कि लोग इस्तेमाल करते हैं, इसको माइट्रल वाल्व भी कहते हैं, माइट्रल वाल्व, माइट्रल वाल्व, ठीक है, ये कॉमन नेम है। इसको पल्मोनरी सेमी लूनर वाल्व भी कहा जाता है, इसको सेमी लूनर वाल्व भी कहा जाता है, सेमी लूनर वाल्व, सेमी लूनर वाल्व, है ना। तो ये भी इसका नाम है, आप चाहें तो जिस नाम से चाहें इस नाम से जान सकते हैं, क्योंकि सेमी लूनर शेप का होता है। ये भी ट्राई का स्पीड होते हैं, इसमें भी एक दो ऐसे खुलता है ऊपर की ओर ऐसे, ठीक है ना, ऐसे खुलता है ऐसे, ये बाहर की ओर खुलते हैं, तो और एक ऊपर की ओर भी होता है इसमें कैप टाइप का, जो कि ट्राई का स्पीड वाल्व कहलाता है। तो यहाँ पर जो ये ट्यूब होती है, ये ट्यूब आगे जा करके दो हिस्सों में बट जाती है, एक अंदर की ओर नीचे की ओर और एक इसमें ऊपर की ओर। अभी पहले इसको बना ले, ये बताते हैं, ये यहाँ पर जाकर के यहाँ पर इसमें दो तरह के होते हैं, दो तरह के इसमें ये जो है ये दो तरह का होता है। एक होता है ऊपर से जो आता है ब्लड हमारी बॉडी में, और ब्लड ऊपर से आता है और ये जाकर के इसमें एंटर करता है यहाँ, तो ये इसको कहते हैं, इसमें जाके एंटर करता है, अपर पार्ट ऑफ द बॉडी से आता है और ब्लड इसमें जमा होता है, ये लोअर पार्ट ऑफ द बॉडी से जो जाता है वो जमा होता है इसमें, और ये डार्क कलर का होता है, लेकिन इसको ब्लू ब्लड, ब्लू ब्लड कहते हैं, तो ये डार्क कलर का होता है ये, क्योंकि इसमें जो डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, ठीक है, इसमें ऑक्सीजन नहीं होता, ये हमारे बॉडी के अपर हिस्से से आता है, तो इसको हम कहते हैं सुपीरियर, सुपीरियर, और इसको कहते हैं इनफेरियर, नीचे वाले को कहते हैं इनफेरियर, इनफेरियर। तो नीचे वाला जो है हमारे बॉडी के नीचे के ऑर्गन से ब्लड कैरी करके, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड भी मिला होता है, वो ले आके यहाँ पे पहुंचाता है, इस जगह को हम क्या कहेंगे, राइट एट्रियम, इसको हम कहेंगे राइट एट्रियम, राइट एट्रियम, ठीक है, ये राइट एट्रियम है, राइट एट्रियम में आता है, और ये सुपीरियर और इन्फीरियर दोनों को मिलके कहते हैं वीना कावा, तो इसलिए इसका पूरा नाम हो गया सुपीरियर वीना कावा, वीना कावा, और इसको इन्फीरियर वीना कावा कहेंगे, वीना कावा, ठीक है, इस दूरी को सुपीरियर वीना कावा और इन्फीरियर वीना कावा। तो ये ब्लड जो है, अब क्या होता है जरा इसकी मैकेनिज्म को समझे कि इसमें होता क्या है। बेसिकली ये हमारे बॉडी ऑर्गन्स को जाकर के ब्लड को सप्लाई करता है, आगे जाकर के छोटे छोटे आर्टरीज में और जाके ये डिवाइड हो जाता है, और आर्टरीज के बाद फिर कैपिलरीज में डिवाइड हो जाता है, और हर एक सेल तक ये ब्लड को पंप करता है। तो यहाँ पर होता क्या है कि हमारी लंग से इधर से आता है ब्लड, और इधर से जो ब्लड आता है उसमें ऑक्सीजन मिला होता है, तो
लंग्स कहीं लंग्स इधर आप बना सकते हैं, लेकिन लंग्स से जो इधर से आता है ये होता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड। ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग से आता है और लंग से आकर के यहाँ पे जमा होता है। ये ब्लड में ऑक्सीजन मिला होता है। एक हेल्दी आदमी के ब्लड में 98% कंसंट्रेशन ऑक्सीजन का होता है। अगर आप ड्रिप ब्रेथ ले लें तो ये 100% तक चला जाएगा। अगर ये ऑक्सीजन की जो कंसंट्रेशन है वो 90 से कम हो जाए तो आदमी को सांस लेने में दिक्कत होने लग जाती है और उसको सपोर्ट देना पड़ता है। 85% से अगर कम हो जाए तो उसको ऑक्सीजन का सपोर्ट देना पड़ता है, उसको डेंजर स्थिति में माना जाता है। तो ये ऑक्सीजन रिच ब्लड होता है, इसमें ऑक्सीजन बहुत ज्यादा होता है। क्या होता है कि इस पूरी स्ट्रक्चर में आप देखेंगे तो ये चार पार्ट हो गए। एक पार्ट ये हो गया, एक पार्ट ये हो गया, एक नीचे वाला पार्ट ये हो गया, एक नीचे वाला पार्ट ये हो गया। नीचे वाले पार्ट को वेंट्रिकल्स कहते हैं। लेफ्ट साइड जो है वो लेफ्ट वेंट्रिकल, राइट साइड जो है वो राइट वेंट्रिकल, और ऊपर वाले पार्ट को एट्रियम कहते हैं। लेफ्ट साइड में जो है लेफ्ट एट्रियम, राइट साइड में है वो राइट एट्रियम। अब ये चार पार्ट मिलके हमारा ब्लड बनाता है, हार्ट का चार चेंबर होता है, इसको चार चेंबर कहेंगे। जब ब्लड इसमें आता है वेन से, इसको कहां से आ रहा है, ये पल्मोनरी लंग से आ रहा है। लंग से जो कुछ भी आता है वो लंग्स का मतलब पल्मोनरी, तो इसको पल्मोनरी वेन कहते हैं, पल्मोनरी वेन्स। क्योंकि ये आ रहा है हार्ट की तरफ इसलिए वेन्स है, तो ये पल्मोनरी वेन्स है। ये वाले जो है ये पल्मोनरी वेन्स है, तो ये पल्मोनरी वेन्स है। आप ये जैसा कि अभी हमने आपको बताया कि ये फोर होते हैं, डायग्राम में हमने दो ही दिखाया है, तो ये फोर होते हैं, ये पल्मोनरी वेन्स है और ये आकर के यहाँ पे ब्लड जमा करते हैं। ऑक्सीजनेटेड ब्लड, किस तरह का ब्लड, तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है ये ला करके यहाँ पे जमा करते हैं। जब ये ब्लड इसमें भरता है तो ये रिलैक्स स्थिति में होता है पूरी तरह से, ये लेफ्ट एट्रियम रिलैक्स पोजिशन में होता है। और जब ब्लड जमा होता है तो क्या होता है कि जब जमा हो जाता है इसमें काफी, तो ये कॉन्ट्रैक्ट होता है और कॉन्ट्रैक्ट होने से अप्रोक्सीमेटली 2/3 ब्लड जो है इस वाल्व को, ये वाल्व ओपन हो जाता है बाइकस्पिड वाल्व, और ब्लड जो है यहाँ पर आ जाता है और ये जो ऑक्सीजन रिच ब्लड है ये सब इसमें आके भर जाता है। तो इस चेंबर में भर जाता है, मतलब लेफ्ट मिट्रल वाल्व के जरिए जब ओपन होता है तो ये आकर के लेफ्ट वेंट्रिकल में भर जाता है। और उसके बाद क्या होता है कि ये लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है, ये जब तक भरता है तब तक ये रिलैक्स पोजीशन में होता है। ये कॉन्ट्रैक्ट होता है तो इधर की तरफ ये मुड़ेगा, जब कॉन्ट्रैक्ट होगा तो इसका वॉल्यूम जो होगा वो कम हो जाएगा, और वॉल्यूम कम होगा तो प्रेशर क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा तो ये ब्लड इस वाल्व को खोल देते हैं और ये वाल्व पूरी तरह से बंद हो जाता है। ऐसा नहीं है कि ये फिर इधर से कॉन्ट्रैक्ट हो तो वाल्व ब्लड ऊपर चला जाए, ये बाइकस्पिड वाल्व पूरी तरह से जब ऐसे खुलता है और जैसे ही ब्लड भर जाता है ये ऐसे खुलता है बाहर की तरफ, और जब ब्लड खत्म तो फिर ये बंद हो जाता है। तो जब ये बंद हो जाता है और इधर से कॉन्ट्रैक्शन होती है तो हल्का सा ट्विस्ट हो जाता है, इसको कार्डियक ट्विस्ट कहते हैं। ये पूरी तरह से इधर से प्रेशर लगाता है, बहुत हेवी मसल्स है तो ये प्रेशर लगाता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ये थोड़ा सा ट्विस्ट हो जाता है और ये पूरी पूरी ब्लड जो है इस एओर्टिक वाल्व में खुलने के बाद इधर चला जाता है और ये पूरी बॉडी को पंप करता है। जब ब्लड उसमें चला जाता है तो उसके बाद ये रिलैक्स होता है, और रिलैक्स होते ही ये जो मिट्रल वाल्व है ये पूरी तरह से बंद हो जाता है। ये ट्राइकस्पिड वाल्व है तो ये ऐसे खुला और फिर ऐसे बंद हो गया, बंद हो गया, और ऊपर से कैप भी है जो ट्राइकस्पिड है तो भी बंद हो गया। तो जब ये रिलैक्स होता है तो ऐसा नहीं है कि ब्लड जो है वो रिवर्स डायरेक्शन में फ्लो होगा, ब्लड रिवर्स डायरेक्शन में आ ही नहीं सकता, जो चला गया वो चला गया। तो यहीं पे ब्लड अब इसमें फिर से ये कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होता रहता है, और कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होने के प्रोसेस में ब्लड इसमें आता है और इससे पूरी बॉडी को जाता है। जो राइट साइड है इसमें क्या है कि बॉडी में से ब्लड आता है, बॉडी के अपर पार्ट से, लोअर पार्ट से ब्लड जो आता है वो सारे ब्लड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होते हैं। तो यहाँ से जो ब्लड आता है ये सब ब्लड होते हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, डीऑक्सीजनेटेड ऑक्सीजनेटेड ब्लड की सप्लाई होती है सुपर सुपर वीना कावा से, और ये
इंफीरियर वीना सुपीरियर वीना कवा से और इंफीरियर वीना कवा से, यानी लोअर पार्ट ऑफ द बॉडी से और अपर पार्ट ऑफ द बॉडी से, यानी सुपीरियर वीना कवा से, ये आके राइट एट्रियम में जमा होते हैं। राइट एट्रियम में जमा होने के बाद इनको भी ये जब ये कॉन्ट्रैक्ट होता है, जब जमा होता है तो ये रिलैक्स रहता है, जब कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ये ट्राइकस्पिड वाल्व जो है ये ओपन हो जाता है, और ये ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन होने से ये ब्लड इसी तरह से 2/3 जो ब्लड है वो नीचे की ओर आ जाता है, और 2/3 ब्लड जो है नीचे की ओर आ जाता है, और ये ब्लड जो है ये डार्क कलर का होता है, डार्क रेड, और इसको ब्लू ब्लड भी कहते हैं। तो ये जो है इधर चला जाता है, इसमें आता है, इसमें जमा होता है, फिर ये कॉन्ट्रैक्ट होता है, तो ये कॉन्ट्रैक्ट, ये मसल्स जो है ये कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद इसमें पल्मोनरी आर्टरी में चला जाता है, और उस हिसाब से ये लेफ्ट और राइट लंग्स को पहुंचता है, जहां पर इसमें से कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब कर लिया जाता है और रिलीज कर दिया जाता है, और ब्लड में फिर ऑक्सीजन मिला करके और फिर यहाँ पर इसमें लेफ्ट आर्ट्रियम को सप्लाई किया जाता है। तो ये पूरी की पूरी प्रोसेस है, और ये पूरी प्रोसेस के जरिए ब्लड में ऑक्सीजन मिलाने का काम कौन करता है? लंग्स करता है, और ब्लड में से कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करने का काम भी कौन करता है? ब्लड लंग्स करता है। तो लंग्स ये दोनों काम करते हैं, जिसमें से हमारे ऑक्सीजन मिलाते हैं और ऑक्सीजन मिला के पूरी बॉडी को सप्लाई करते हैं, तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहलाता है, और कार्बन डाइऑक्साइड उसमें से निकाल देते हैं पहले, बिफोर की वो कार्बन डाइऑक्साइड निकाले तब तक ब्लड जो होता है उसको डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं, और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड और ऑक्सीजनेटेड ब्लड दो तरह के ब्लड होते हैं जो सप्लाई होते हैं, और इस ब्लड के जरिए ही हमारी बॉडी में फूड, एनर्जी, वाटर, ऑक्सीजन, ये सब सप्लाई होता है। आप ये बात अच्छी तरह से समझ गए होंगे, है ना। इसमें जो ये बीच का हिस्सा है जो दोनों हार्ट को सेपरेट कर रहा है, इसको कहते हैं सेप्टम, इसको कहते हैं सेप्टम। तो ये जो बीच का हिस्सा है ये सेप्टम कहलाता है, ये कहलाता है सेप्टम। और किसको सेपरेट कर रहा है? तो ये कार्डियक, कार्डियक का मतलब हुआ कि हार्ट को सेपरेट कर रहा है, इसलिए इसको कहते हैं कार्डियक सेप्टम, कार्डियक सेप्टम, सेप्टम, कार्डियक सेप्टम, ठीक है ना। ये जो अंदर का हिस्सा है ब्लड के अंदर का इनर लाइनिंग, ये बना होता है स्क्वायमस एपिथेलियम सेल का, इसलिए ये जो है टिश्यू है स्क्वायमस एपिथेलियल टिश्यू का बना होता है। तो ये जो हिस्सा है ये बहुत स्मूथ होता है, फ्लैट होता है, और फ्लैट होने की वजह से जो ब्लड में कोई ट्रांसपोर्टेशन में कोई हर्डल नहीं होता। तो ये इनर लाइनिंग ऑफ द हार्ट जो होता है वो स्क्वायमस एपिथेलियम सेल का बना होता है, और इस तरह से ये जो है ताकि इसकी फंक्शनिंग हो, कोई हर्डल ना हो, ये पूरी इनर लाइनिंग जो होती है उसकी बनी होती है, ठीक है। बाहर का जो लेयर है वो बना होता है फाइब्रस टिश्यू का, ये स्क्वायमस एपिथेलियम टिश्यू का बना है, और बाहर का जो है वो होता है वो फाइब्रस टिश्यू का बना होता है। तो ये इनर लाइनिंग जो होती है इसकी, ये इस स्क्वायमस एपिथेलियम का बना होता है, ये पूरा का पूरा इनर लाइनिंग जो है ये स्क्वायमस एपिथेलियम का बना होता है, ठीक है ना। अच्छा, तो ये आप समझ गए। बाहर का जो हिस्सा है वो बना होता है फाइब्रस टिश्यू का, और फाइब्रस टिश्यू का बने होने की वजह से इसमें बाहर का जो हिस्सा है ये फाइब्रस टिश्यू का बना होता है, और ये एक सैक बनाता है, एक खोल बनाता है, जिसमें ये पूरी हार्ट बहुत डेलिकेटेड ऑर्गन होता है, ये इसमें सेफ रहता है, इसमें पूरी तरह से प्रोटेक्टेड रहता है। तो ये जो होता है ये फाइब्रस टिश्यू होती है, और फाइब्रस टिश्यू से ये बना होता है पूरा, और इसमें पूरी तरह से ये ऑर्गन सेल होता है, सेफ रहता है, एक सैक होती है, एक खोल होती है जिसमें ये सेफ रहता है। दूसरा, फाइब्रस टिश्यू से बने होने से क्या फायदा होता है कि ये ओवर एक्सपेंडिंग नहीं होती हार्ट की, ऐसा नहीं है कि हार्ट बहुत ज्यादा ओवर एक्सपेंड हो जाए, और ओवर एक्सपेंड हो जाने से इसको डेंजरस पोजीशन में फिर हार्ट डैमेज हो जाए। तो इसको, एक तो फाइब्रस है तो ये बाहर से इसको प्रोटेक्ट भी करता है, और इस पूरी सेप में, ठीक है, और प्रोटेक्ट करता है इसको, और इसको ओवर एक्सपेंड होने से बचाता है। ये वाल्व खुले ना, इसके लिए इसके अंदर टेंडन्स बने होते हैं, इस तरह के टेंडन्स लगे होते हैं,
टेंडन्स इसके अंदर लगे होते हैं, ये इसके अंदर टेंडन्स लगे होते हैं, और ये मसल्स हैं जो इसके साथ अटैच होते हैं, ताकि ये वाल्व जो है वो इसको ओवर एक्सपेंड ना हो और ज्यादा खुले ना, और फिर ऐसा ना हो कि रिवर्स में खुल जाए। तो इसमें भी इधर टेंडन्स लगे होते हैं, ये मस्कुलर टेंडन्स लगे होते हैं इसको, और ये इसके साथ अटैच होते हैं, ताकि ये ज्यादा ऐसा ना हो कि बहुत ज्यादा खुल जाए और वापस भी खुल सके। जब ये कॉन्ट्रैक्ट हो तो ये बाहर उधर की तरफ ना खुल सके, इसलिए इसमें टेंडन्स लगे होते हैं, तो इसको कार्डियक टेंडन्स कहते हैं। तो बाहर में जो ये फाइब्रस टिश्यू का बना हुआ है, और चूंकि बाहर का मतलब पेरी का मतलब होता है पेरीमीटर, इसलिए इसको कहते हैं पेरिकार्डियम। पेरिकार्डियम, कार्डियक से कार्डियम बन गया, पेरिकार्डियम जो बाहर से, अंदर में जो बना हुआ है उसको हम कहते हैं इंडोकार्डियम। इंडो, इंडो का मतलब इनसाइड, कार्डियम, कार्डियम का मतलब समझ रहे हैं हार्ट, तो हार्ट के अंदर जो बने हुए इंडोकार्डियम। और ये बीच में जो मसल्स हैं जिसकी वजह से ये पूरा कॉन्ट्रैक्ट होता है, ये सारा जो मसल्स है, इस मसल्स को हम कहते हैं पेपिलरी मसल्स। क्या कहते हैं इसको? पेपिलरी मसल्स। इसको, इस मसल्स को जो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करता है, इस मसल्स को हम कहते हैं पेपिलरी मसल्स। पेपिलरी, पेपिलरी मसल्स इसको कहते हैं, पेपिलरी मसल्स। पेपिलरी मसल्स, ठीक है, पेपिलरी मसल्स। तो ये पेपिलरी मसल्स होता है, ये आगे जाके ये जो एरोटा है, ये ट्यूब आगे जा करके, और ये पूरा बॉडी ऑर्गन्स में ब्लड को सप्लाई करता है, ठीक है ना, ब्लड को सप्लाई करता है, ये आगे जाके अलग अलग आर्टरीज में डिवाइड रहता है, ये लंग्स को जाता है, ये जाएगा इधर राइट है तो राइट लंग्स को, राइट लंग्स को, और इधर जो जाएगा वो है लेफ्ट लंग्स को, लेफ्ट लंग्स। और ये जो ब्लड की सप्लाई होगी, ये होगी बॉडी, बॉडी थ्रू द बॉडी, ठीक है ना। तो चूंकि यहां से ब्लड की सप्लाई पूरा बॉडी में टॉप से लेके बॉटम तक करना है, इसलिए ये जो मसल्स होती है कैपिलरी मसल्स बहुत थीक होती है, ताकि स्ट्रेंथ से ब्लड को सप्लाई कर सके। अब ये एक एनाटोमी है, जो बेसिक चीज है जो आपको याद रखना चाहिए, जो आपको समझना चाहिए। समझने के लिए ऐसा हमने बनाया है डायग्राम, एक्चुअल डायग्राम भी इसी से मिलता जुलता है, बट एक दूसरे के ऊपर ट्यूब जो है ओवरलैप करता है, तो उसको हम बता देंगे। तो मेरे ख्याल से ये बाकी सारी चीजें समझ में आ गई होगी क्या क्या है, बट फिर भी 1 मिनट के अंदर इसको थोड़ा सा रिवाइज कर देते हैं कि ब्लड जो है वो कहाँ से आता है। तो ब्लड जो है हार्ट में लेफ्ट एट्रियम में आता है लंग्स के थ्रू, क्योंकि ब्लड लाने वाला जो है लंग्स से मिलते जुलते, लंग्स का जो वर्ड है उसको हम पल्मोनरी कहते हैं, लंग्स मतलब पल्मोनरी। अब पल्मोनरी है इसलिए जो ब्लड है पल्मोनरी, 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 और ये क्या है लाने वाला है, इसलिए पल्मोनरी वेंस है। जो वेंस क्या होते हैं, वेंस जो होते हैं वो ज्यादा थिक, थिन थिन बने होते हैं, ये थिन लेयर होता है, उसकी बाउंड्री जो होती है वो थिन होती है, मसल्स जो होते हैं वो थिन होते हैं वेंस के, और जो आर्टरी होती है उसमें ब्लड को ज्यादा प्रेशर से जाना होता है, इसलिए आर्टरी के जो आउटर लेयर होता है वो थोड़ा सा थिक होता है कंपैरेटिवली, और उसमें इलास्टिसिटी ज्यादा होती है, उसमें कोई वाल्व होता नहीं है, जो आर्टरीज होती हैं उनमें कोई वाल्व नहीं होता, उसमें वन डायरेक्शनल ब्लड फ्लो होती है, ठीक है ना, वन डायरेक्शनल ब्लड फ्लो होती है। और जो वेन्स होते हैं इसमें वाल्व लगे होते हैं, ताकि रिवर्स में फ्लो ना हो सके, ठीक है ना, तो ये रोकता है। वेन्स जो होता है वो ब्लड लेके और हार्ट में आता है, और आ ला करके और लेफ्ट एट्रियम में जमा होता है। जब ये कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ये बाइकस्पिड वाल्व ओपन हो जाता है, और ब्लड जो है वो एट्रियम वेंट्रिकल में, लेफ्ट वेंट्रिकल में जमा हो जाता है, और लेफ्ट वेंट्रिकल में जमा होने के बाद जब ये कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ये वाल्व जो है बाइकस्पिड वाल्व है क्लोज हो जाता है, और ये सेमी लूनर वाल्व या एरोटिक वाल्व या माइट्रल वाल्व, जो भी आप नाम दें, तीनों ही नाम है इनके,
ये खुल जाता है और ब्लड जो है ऊपर चला जाता है किसमें, एरोटा, एरोटा में, एरोटिक एरोटा में चला जाता है, जो मेन हमारा आर्टरीज है। तो ये मेन आर्टरीज है, इससे ब्लड जा सप्लाई होता है और जा करके फिर बॉडी ऑर्गन्स के डिफरेंट डिफरेंट आर्टरीज में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है और थ्रू आउट द बॉडी ये सप्लाई होता है। फिर वो आर्टरीज आगे जा करके और कैपिलरीज में कन्वर्ट हो जाती है, जो वो हर एक सेल तक, लगभग लगभग हर एक सेल तक कनेक्टेड होता है और ब्लड की सप्लाई उधर होती है। सो इस तरीके से ये ब्लड की सप्लाई होती है, ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। और जो तो एक दो ऑर्गन हो गए, एक लेफ्ट एट्रियम एक राइट एट्रियम, है ना। तो लेफ्ट एट्रियम राइट एट्रियम ये दो वो टॉप चेंबर को कहते हैं, और जो लेफ्ट वेंट्रिकल और राइट वेंट्रिकल है ये दोनों बॉटम के चेंबर्स हैं। तो लेफ्ट साइड में जो है वो लेफ्ट वेंट्रिकल है और जो राइट साइड में है वो राइट वेंट्रिकल है ना। तो इस तरीके से लेफ्ट वेंट्रिकल और राइट वेंट्रिकल की बात होती है, ठीक है ना। तो ये है लेफ्ट लेफ्ट वेंट्रिकल और ये है राइट वेंट्रिकल, ठीक है। तो इसको कहते हैं, जो लेफ्ट साइड ऑफ द हार्ट है इसको हम कहते हैं बॉडी पंप, इसका नाम होता है बॉडी पंप। और जो इधर का है उसको हम कहते हैं लंग पंप। तो ये लंग्स में चूंकि पंप करता है तो ये लंग पंप है, ये बॉडी में पंप करता है इसलिए इसको बॉडी पंप कहते हैं। तो ये है लंग पंप, लंग पंप, ठीक है। जो राइट साइड है वो लंग पंप है, जो लेफ्ट साइड है वो है बॉडी पंप। ये है, ये कहलाता है बॉडी पंप, बॉडी पंप, ठीक है। तो आई थिंक आप ये सारी बातें अच्छी तरह से समझ गए होंगे। और सुपर वीना कावा, सुपीरियर वीना कावा और इंफीरियर वीना कावा क्या है। सुपीरियर ऊपर से ब्लड लाता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हमारी बॉडी से लेके आता है। जो टॉप पार्ट है हार्ट के ऊपर से जो भी ब्लड आता है वो हार्ट में जा करके और राइट एट्रियम में जमा होता है। नीचे से जो टो से या हार्ट के नीचे से ऑर्गन से जो ब्लड लेके आता है वो इंफीरियर वीना कावा है, वो भी लेके राइट एट्रियम में जमा करता है। राइट एट्रियम में जब जमा होता है तो राइट एट्रियम रिलैक्स होता है और जब वो कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ब्लड जो है वो चला जाता है कहाँ, तो राइट वेंट्रिकल में। और राइट वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट होता है तो चला जाता है पल्मोनरी आर्टरीज में, और पल्मोनरी आर्टरीज में जाकर के ये लेफ्ट और राइट लंग्स में पहुंच जाता है। ये दोनों एक साथ, जो ऊपर के टॉप दो चेंबर है वो दोनों एक साथ कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और जो नीचे के दोनों चेंबर्स हैं वो दोनों एक साथ कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। ऊपर के दोनों चेंबर एक साथ और नीचे के दोनों चेंबर एक साथ कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, ठीक है ना। तो ऊपर से एक बार कॉन्ट्रैक्ट होते हैं दोनों, तो ये दोनों नीचे वाले रिलैक्स रहते हैं और जब ये नीचे वाले कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो ऊपर वाले रिलैक्स रहते हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये हार्ट का एक बेसिक एनाटॉमी है। मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छी तरह से ये समझ में आ गया होगा। इसके बाद इसकी फंक्शनिंग और इसके डिटेल के बारे में अगली क्लास में चर्चा करेंगे। आफ्टर द ब्रेक, थैंक यू। You got it. God bless. Keep watching and do subscribe our channel, right? So that you will get the videos as quick as possible. Thank you.